हाय गाइस, यू आर वेलकम आवर यूट्यूब चैनल। हम आपको अर्थक्वेक अपडेट के बारे में बताने जा रहे हैं। जर्मन रिसर्च सेंटर फॉर जियोलॉजिकल सर्वे की रिपोर्ट के मुताबिक बाइको अजरबैजान से 117 किलोमीटर जुनूब मगरब में 3.2 का हल्का मेघ शदत का जल्जला पेश आया है। इसके हाइपोसेंटर की गहराई तकरीबन